अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपके साथ में एक होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ सर्दी खांसी कफ और बुखार के लिए। तो विंटर का सीज़न स्टार्ट हो गया है। विंटर का सीज़न स्टार्ट होते ही सर्दी खांसी और बुखार जैसी प्रॉब्लम्स होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो ये जो होम रेमेडी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ ना, इससे 5 मिनट में आपको एकदम छुटकारा मिलने वाला है आपकी इन सारी प्रॉब्लम से। तो आज हम एक काढ़ा तैयार करने वाले हैं। डोंट वरी, एकदम लाइट वेट है इस काढ़ा का। जैसे आप नॉर्मल सी काली चाय पीते हैं ना, तो वैसा ही आपको लाइट लगने वाला है इसका वेट। तो उसके लिए मैंने क्या किया है ना, 2 कप यहाँ पर पानी का इस्तेमाल किया है। पानी में ना एक अच्छा सा बॉईल आने देना है। जब पानी में अच्छा सा बॉईल आ जाएगा, तब मैं यहाँ पर काली मिर्च ऐड करने वाली हूँ। तो काली मिर्च आपको ना यहाँ पर साबुत नहीं लेनी है, इसको अच्छे से ना क्रश कर लेना है, कूट लेना है काली मिर्च को। साबुत काली मिर्च का इस्तेमाल नहीं करना है। तो 5 से 6 काली मिर्च ली थी मैंने, उसे कूट लिया था, वो मैंने इसमें ऐड कर दी है। साथ ही मैंने यहाँ पर 3 लौंग का इस्तेमाल किया है। ये सारी चीज़ें जो हम ऐड कर रहे हैं ना, जैसे कि काली मिर्च जो हमने ऐड की है ना, ये कफ को ख़त्म करने के लिए ना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। 1/4 टेबल स्पून यहाँ पर मैंने ज़ीरा लिया है, और 1/4 टेबल स्पून यहाँ पर मैं अजवाइन का इस्तेमाल करने वाली हूँ। आपको पता होगा अजवाइन का इस्तेमाल सर्दी खांसी से बचने के लिए ज़्यादातर किया जाता है। अगर आपको कफ़ बहुत ज़्यादा हो गया है और आप अजवाइन का सेवन करती है ना, तो आपका कफ़ धीरे धीरे ख़त्म होना स्टार्ट हो जाता है। साथ ही मैंने यहाँ पर 1/4 टेबल स्पून चाय का पत्ती का इस्तेमाल किया है, सिर्फ एक टेस्ट के लिए, एक अच्छी सी खुशबू के लिए, ताकि हम इसे चाय की तरह पी लें। क्योंकि अगर हम इसे काढ़े की तरह पिएंगे ना, तो हो सकता है नहीं पिया जाए, क्योंकि काढ़ा बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा होता है। और मैंने यहाँ पर ना 1 टेबल स्पून अदरक का इस्तेमाल किया है। अदरक को मैंने अच्छे से कूट लिया था। तो 2 कप पानी का इस्तेमाल किया है मैंने यहाँ पर। इसे इतनी देर पकाना है कि जो 2 कप पानी है ना, ये 1 कप हो जाना चाहिए, तभी हमारा जो ये काढ़ा है ना लाइट वेट वाला, ये अच्छे से बनकर तैयार होगा। तो आप देख सकते हैं काढ़ा जो हमारा है ना, ये धीरे धीरे कम होना शुरू हो गया है। 1 कप ये ऑलरेडी हो चुका है, यानी ये तैयार हो गया है। तो मैंने इसमें 1 टेबल स्पून शहद का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो इसमें गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर गुड़ का इस्तेमाल करेंगे तो पुराना गुड़ का इस्तेमाल कीजिएगा। तो काढ़ा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। गैस के फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है। अब मैं इसे सर्व कर रही हूँ। गर्मा गर्म हमें इसे पीना है, जैसे हम चाय पीते हैं ना, वैसे ही पीना है। आप इसे मॉर्निंग में लीजिए, नहार मुँह लीजिए आप, और एक आप रात में ले लीजिए। 2 टाइम इसका इस्तेमाल कीजिए। इंशाल्लाह सर्दी खांसी की जो भी प्रॉब्लम होगी ना आपकी, वो एकदम जल्दी दूर हो जाएगी। तो आई होप आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक के बटन पर ज़रूर प्रेस कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।